أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا مولانا ومولى ثقلين، جد الحسن والحسين بالقاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم، وعلى أهل بيت الأطيبين الأطهرين الأكرمين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم، واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال المعصوم عليه الصلاة والسلام: اللهم قربني فيه إلى مرضاتك. ناظرین خدمت میں حاضر ہوں گے، لہذا آج آپ کی بارگاہ میں دوبارہ حاضر ہوئے ہیں. ماہ مبارکہ رمضان کے دوسرے روز کی یہ دعا ہے جس میں امام معصوم علیہ الصلاۃ والسلام ارشاد فرما رہے ہیں: اللهم قربنی فیہ الی مرضاتک، میرے اللہ اس مہینے میں تو ہمیں اپنی مرضی اور اپنی رضایت و خوشی سے نزدیک کر دینا. یوں بھی قربتاً اللہ ہم ہر عمل کے لیے اللہ کی بارگاہ میں کہتے ہی ہیں، ہر عمل کی نیت ہی قربتاً اللہ ہے. ہر عمل خیر کی نیت کیا ہے؟ قربتاً اللہ ہے، یعنی اللہ سے قریب ہونے کے لیے. کیا واقعاً قربتاً اللہ ہوتا بھی ہے یا صرف کہنا ہے؟ یعنی اس قربتاً اللہ پر قائم رہنا ضروری ہے تاکہ واقعاً اللہ کی خوشنودی حاصل ہو سکے اور اللہ کی خوشنودی سے نزدیک ہو سکیں. اگلا فقرہ، امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وَجَنِّبْنِي فِيهِ مِن سَخَطِكَ وَنَقْمَائِكَ، اور میرے اللہ ہمیں اس ماہ مبارک رمضان میں اپنے غضب اور انتقام سے دور رکھنا. ظاہر سی بات ہے کہ پہلے فقرے میں نزدیک کرنے کی بات تھی، دوسرے فقرے میں کیا ہے؟ دور کرنے کی بات ہے. پہلے فقرے میں رضایت اور خوشنودی سے نزدیک کرنا تھا، اور دوسرے فقرے میں کہ اپنے غضب اور اپنے انتقام سے ہم کو دور کر دینا. یقیناً یہ بات قابل غور ہے کہ اگر پروردگار کسی پہ واقعاً غضبناک ہو جائے اور انسان اللہ کے غضب کی زد میں آ جائے تو اس کا کیا حال ہوگا، اور اگر اللہ واقعاً اپنی مخلوقات کائنات سے انتقام لینے پر آمادہ ہو جائے تو اس کا حشر کیا ہوگا. جیسا کہ آج سبھی حضرات اس بات کو باقاعدہ محسوس کر رہے ہیں کہ آج دنیا میں کیا ہو رہا ہے. اس پس منظر میں آپ اس کو باقاعدہ سمجھ سکتے ہیں کہ واقعاً اگر غضب پروردگار مخلوقات کے اوپر نازل ہونے لگے تو انسانوں کا حشر کیا ہونے والا ہے. اگلا فقرہ، معصوم علیہ السلام فرماتے ہیں وَوَفِّقْنِي فِيهِ لِقِرَاءَةِ آيَاتِكَ، خدا یا پروردگارہ اس مہینے میں میرے اللہ اپنے قرآن کی تلاوت اور قراءت کی توفیق ضرور عنایت فرمانا. ٹھیک ہے، ماہ مبارک رمضان کیا ہے؟ قرآن کا مہینہ ہے، بہار قرآن کا مہینہ ہے، تلاوت قرآن کا مہینہ ہے، قراءت قرآن کا مہینہ ہے، آیات کردگار کی قراءت اور تلاوت کا مہینہ ہے. لہٰذا کیا ہے، خصوصی طور پر معصوم علیہ الصلاۃ والسلام نے آج کے دن کی اس دعا میں یہ فقرہ ارشاد فرمایا: وَوَفِّقْنِي فِيهِ لِقِرَاءَةِ آیَاتِكَ، میرے اللہ اپنے قرآن کی آیتوں کی تلاوت کی بھی کیا ہے، قراءت کی بھی توفیق عنایت فرمانا اس مہینے میں. اور آخر میں وہ جو عام طور سے ہر دعا کے اختتام پہ جملہ ہوتا ہے معصوم کی جانب سے، وہ پھر ہے: برحمتک یا ارحم الراحمین، میرے اللہ تیری رحمت کے وسیلے سے، تیری رحمت کے ذریعے سے ان باتوں کو ہم طلب کر رہے ہیں. تیری بارگاہ میں یہ دعائیں تیری رحمت کے ذریعے سے ہیں. یا ارحم الراحمین، اے وہ جو سب سے زیادہ رحم کرنے والا، اے وہ جو سب سے زیادہ کیا ہے، اپنے بندوں پر مہربان ہے. یقیناً بغیر اس کے رحم و کرم کے بندہ کوئی کام نہیں کر سکتا ہے، نہ اسے توفیق ہو سکتی ہے آیات قرآن کی تلاوت کی، نہ مرضی پروردگار سے نزدیکی کی، اور نہ غضب و انتقام پروردگار سے دوری کی. کسی بھی کام کے لیے انسان موفق نہیں ہو سکتا جب تک اللہ کی رحمت شامل حال نہ ہو جائے. لہذا معصوم علیہ الصلاۃ والسلام کی تعلیم یہ بھی ہے کہ جب بھی دعا کرو تو آخر میں کیا ہے، اللہ کی رحمانیت کا بھی حوالہ دو. ابتدا میں جب کوئی بات مانگو تو اس کے
सिफात के साथ, और आखिर में इख्तिताम दुआ पर क्या है, रहमत परवरदिगार का हवाला दिया जाए। खूब, अब तो एक लफ्ज़ों की तरफ जो है वो क्या है, ज़रा सा मुतवज्जे हो लें और बस यूं ही सरसरी तौर पर तशरीह कर देते हैं। रिजायत परवरदिगार के लिए क्या है, ईमान शर्त है, और हुसूल ईमान के लिए कई एक चीज़ें हैं कि जो ईमान के हासिल करने में इंसान के लिए मुआविन और मददगार साबित होती है। यकीनन जब तक बंदा जो है वो मोमिन नहीं होगा, तब तक क्या है, अल्लाह से क्या नज़दीक नहीं हो सकता, उसकी रजायत को भी हासिल नहीं कर सकता। उसकी रजायत को हासिल करने के लिए क्या है, मोमिन होना। बेशक रजायत परवरदिगार के हासिल करने के लिए अमीरुल मोमिनीन होना क्या है, ये साबित है ना। हाँ, तो रजायत परवरदिगार के लिए क्या है, बहुत सारी चीज़ें हैं, ईमान का हुसूल भी ज़रूरी है, और ईमान के हासिल होने के लिए पांच चीज़ें जो है वो काबिले जिक्र हैं जो रवायतों में है, कि पांच चीज़ें ऐसी हैं जिनसे क्या है इंसान ईमान को हासिल कर सकता है, और इसी ईमान के ज़रिए से अल्लाह की रजायत भी इंसान के लिए आसान हो जाएगी। वो पांच चीज़ें क्या है, पहली चीज़ नमाज में खुशू यानी मुतवज्जे रहना, खौफ परवरदिगार के साथ नमाज को अदा करना। हम सब नमाज अदा करते हैं, लेकिन क्या वाकई अल्लाह की जो है वो खशियत के साथ, उसके खौफ के साथ उसकी बारगाह में आते हैं या नहीं आते हैं, नहीं मालूम। हमने किस वीडियो में इसका तذکرہ किया है कि मौलाना अमीरुल मोमिनीन किस तरीके से नमाज अदा करते थे। वुजू करते ही वक्त जो है इमाम के चेहरे का रंग मुतगैर हो जाता था, जर्द हो जाता था, पूछा जाता था क्यों, कहा जो है वो अल्लाह की बारगाह में जा रहा। फिर नमाज में आते थे तो इस तरह से तड़पते थे जैसे जो है वो किसी जहरीले सांप का काटा हुआ इंसान तड़पता हो, यानी खशियत परवरदिगार। खुशू क्या है, ये हुसूल ईमान का पहला जरिया है। दूसरे, बेहूदा बातों से दूर रहना है ना, बेहूदा बातों से दूर रहना, गलत बातों से दूर रहना, गाली गुफ्तार से जो है वो क्या है, दूर रहना। ये क्या है, रजाद परवरदिगार के लिए ईमान शर्त, और ईमान के लिए ये चीज़ें शर्त। पहली चीज़ क्या है, नमाज में खशियत परवरदिगार यानी खौफ ज़दा होकर के नमाज अदा करना खुदा के लिए। दूसरे, बेहुदा बातों से परहेज करना। तीसरे, वादे को वफा करना। ये बहुत आम सी चीज़ लगती है लेकिन बहुत अहम है, वादे को वफा करना। किसी से कोई वादा कर लें तो उसे ज़रूर वफा कर रहे हैं। किसी से कोई बात अगर जो है वो कह दें कि हम इस बात को करेंगे, इस काम को पूरा करेंगे, तो उसे ज़रूर पूरा करें। ये ईमान की निशानियों में, और ये ईमान की वो निशानी को जो इंसान को क्या है, मर्ज़ी परवरदिगार के नज़दीक ले जाती है। चौथे, नमाज और इबादत की हिफाजत करना। ये क्या मतलब है, यानी नमाज सभी पढ़ते हैं, इबादतें सभी करते हैं, लेकिन उन इबादतों को बचाना, उन नमाजों को बचाना, उन जो है वो कार्य खैर को बचाना, अपनी नमाजों और इबादतों को बचाना, यानी वो काम करना कि जो उस इबादत के शायान निशान और मुताबिक मुनासिब हों। यानी हरगिज़ ये नहीं कि जो है वो नमाज पढ़े आदमी और फिर ऐसा काम करे कि जो उस नमाज को बचा ना सके, यानी नमाज के मुनाफी कोई काम करना, ठीक है, नमाज के खिलाफ कोई अमल अंजाम देना। यकीनन अगर नमाज के खिलाफ कोई अमल अंजाम दिया जाएगा तो जो है वो नमाज नहीं रह जाएगी, फिर वो नमाज क्या है, रुखसत हो जाएगी। या इसी तरीके कोई भी अमल खैर, मसलन माह मुबारक रमज़ान है, रोज़ा रख रहे हैं, तो अगर जो है वो रोज़ा रख रहे हैं तो इसका मतलब कि रोज़ा रखें तो उन चीज़ों को भी रियायत करें कि जो रोज़े को बरकरार रख सकें, रोज़े को रोज़े जैसे रख सकें। वही अगर जो है वो इस तरफ मुतवज्जे ना हो कि वाकई जो है वो रोज़ा रख रहे हैं और उसके बाद जो है वो दूसरे और ऐसे काम भी कर रहे हैं कि जो रोज़े में क्या है, उस रोज़े को बाकी रखने के लिए मुश्किल कर रही हैं, तो यकीनन जो है वो रोज़ा क्या है, किसी काम का नहीं है। लिहाजा जो है वह हिफाजत करना नमाज की और इबादत की। पांचवी चीज़, ये भी इंतहाई अहम चीज़ है, अमानतदारी। पांचवी चीज़ क्या है, अमानतदारी। इसे भी लोग बहुत अहम समझते हैं। मसलन जो है अमानतदारी क्या है, किसी तरीके की भी कोई भी चीज़, कोई भी मसलन जो है वो ऐसा मसलन सामान, कोई दौलत, कोई कीमती शय, या मसलन जो है वो मामूली शय, अगर कोई किसी के हवाले करे और कहे कि मसलन जो है ये फ़लाँ साहब को पहुंचा दीजिएगा, या मैं फ़लाँ जगह जा रहा हूँ, सफ़र पर जा रहा हूँ, जब आऊँगा तो मुझे आप ये दे दीजिएगा, ठीक है, अजाब जो है वो जिसके हवाले करके गए तो उन्होंने बगैर उनसे पूछे हुए, बगैर उनसे जो है वो इजाज़त के और बगैर उनको बताए हुए उस चीज़ का इस्तेमाल कर लिया, उसमें तसरुफ कर लिया, बगैर उनकी इजाज़त के जो है वो उसे दूसरी जगह मसलन खर्च कर दिया। ये नहीं करना है। ईमान के लिए क्या है, हुसूल ईमान के लिए पांचवी और आखिरी और शायद अहम तरीन शर्त यह है कि जो अमानत में खयानत ना हो, अमानतदारी रखना चाहिए इंसान को, बेदून इजाज़त किसी की कोई चीज़ भी हो उसमें खुर्द बुर्द करने की इजाज़त शरीयत ने किसी को भी नहीं दी है। खो, अब
एक बहुत बड़ा मसला है कि ये कैसे पता चले कि अल्लाह हमसे राजी है या नहीं है। मान लीजिए जो है वो इंसान ने इन सारी चीज़ों को रियायत की, मसलन जो है वो रिजायत परवरदिगार के लिए जो है वो इन पांच चीज़ों पर जो है वो इंसान ने अमल किया, खूब इन पांचों चीज़ों के ऊपर इंसान ने अमल किया, लेकिन अभी कैसे मालूम है कि वाकई अल्लाह की रजायत उसे हासिल भी हुई या नहीं हुई, ठीक है, ये कैसे मालूम होगा। इसके लिए बहुत ही दिलचस्प हदीस है जो हम आपकी खिदमत में अर्ज करना चाह रहे हैं। मौला अमीरुल मोमिनीन हजरत अली इब्न अबी तालिब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी फरमाते हैं आप कि अगर कोई शख्स ये जानना चाहता है कि उससे अल्लाह राजी है या नहीं, तो इमाम फरमाते हैं कि बंदा खुद अपने बारे में देखे, अपनी तरफ मुतवज्जे हो कि वो खुदा से कितना राजी है, आया वो भी खुदा से राजी है या नहीं है। खूब मुतवज्जे रहिएगा, हम सब जो लोग भी इस वक्त हमको सुन रहे हैं या बाद में सुनेंगे, इस बात की तरफ मुतवज्जे रहें कि वाकई अल्लाह हमसे राजी है या नहीं राजी है, और उसके राजी रहने का मसलन जो है वो मेयार क्या है और कितना वो हमसे राजी है। तो ये सोचें कि जो है वो इमाम की ये हदीस मुबारक और ये रवायत के इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हम खुद बंदा ये देखे कि जो है वो खुदा से कितना राजी है, कज़ा और कदर परवरदिगार पे वो कितना जो है वो खुश है, मकदूरात इलाही जो उसके लिए लिख दी गई हैं उस पर बंदा कितना खुश है, जितना बंदा खुश होगा उसकी तरफ से जो है वो चीज़ें जो लिख दी गई हैं, जितना बंदा उस पर खुश होगा, इमाम फरमाते हैं कि जिस कदर जिस मेयार में जिस मकदार में बंदा अल्लाह की तरफ से मुकद्दरात के ऊपर खुश होगा राजी होगा, अल्लाह भी उतनी ही मकदार में उतनी ही जो है वो क्या है उससे भी रजायत रखता होगा, उतना वो भी उससे राजी होगा। साफ है, बिल्कुल वाजह है बिल्कुल, कि हम अगर ये देखना चाहते हैं हमारा परवरदिगार हमसे कितना राजी है तो हम इस तरफ मुतवज्जे हम खुदा से कितना राजी हैं, अल्लाह ने जो दिया है, अल्लाह ने ये घर दिया है, इस घर से राजी हैं या नहीं है, अल्लाह ने ये औलाद दी इस औलाद इन औलाद से राजी हैं या नहीं है, अल्लाह ने ये वालदैन दिए इन वालदैन से राजी हैं या नहीं है, अल्लाह ने ये असातिज़ दिए हैं इन असातिज़ा से राजी हैं या नहीं है, अल्लाह ने ये शागिर्द दिए इन शागिर्दों से राजी हैं या नहीं है, अल्लाह ने इन अज़ा क़ुरबा को दिया इनसे राजी हैं या नहीं है, अल्लाह ने इन अहबाब को दिया इन अहबाब से राजी हैं या नहीं है, अल्लाह ने मसलन जो है वो ये हमसाए दिए इनसे राजी हैं या नहीं है, अल्लाह ने मसलन ये ज़ौजा दी इससे राजी हैं या नहीं है, अल्लाह ने मसलन जो है वो ये दौलत दी इससे राजी हैं या नहीं है, अल्लाह ने ये हालत दी है इससे राजी हैं या नहीं है, अल्लाह ने ये बीमारी दी है इससे राजी हैं या नहीं है, अल्लाह ने ये मुसीबत दी इससे राजी हैं या नहीं है, अल्लाह ने ये मुश्किल दी इससे राजी हैं या नहीं है, अल्लाह ने ये आसानी दी है इससे राजी हैं या नहीं है, अल्लाह ने ये नेमत दी इससे राजी हैं या नहीं है, अल्लाह ने ये जो है वो निकमत दी है इससे राजी हैं या नहीं है, अल्लाह ने ये रहमत दी है इससे राजी हैं या नहीं है, ये सारी चीज़ें हैं जो जो अल्लाह ने दिया है बंदा जितना राजी होगा अल्लाह से इन सारी चीज़ों के ऊपर इमाम फरमाते हैं कि अल्लाह अभी अपने बंदे से इस बंदे से इतना ही राजी होगा। रिजायत के लिए एक चीज़ और सुन लीजिए, इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम की रवायत है, आप फरमाते हैं कि अल्लाह की रिजायत क्या है, उसका एक बेहतरीन ज़रिया है। इमाम ने फरमाया कि अल्लाह की रजायत को हासिल करने का, उसकी खुशनुदी हासिल करने का बेहतरीन ज़रिया यह है कि उसकी मारिफत हासिल करे इंसान और उसकी मारिफत के बाद आइम्मा की इताअत करे। मारिफत परवरदिगार के साथ साथ आइम्मा की इताअत करना क्या है, रजायत परवरदिगार के हासिल करने का ये क्या है, एक बेहतरीन ज़रिया है। अब एक रिवायत और सुन लीजिए, यह आखिरी गुफ्तगू है इंशाल्लाह। रिवायत यह है कि खुदा जो है वो तीन किस्म के अफराद के बारे में परवरदिगार ताज्जुब करता है। अरे ताज्जुब करना जो है वो सुना होगा आपने कि अल्लाह भी ताज्जुब करता, तो आपको ताज्जुब नहीं हुआ होगा। हम और आप सब किसी के बारे में कुछ ना कुछ किसी भी मसलन मसले में, किसी भी करामत पर, किसी भी मसलन जो है वो बात पर, किसी भी किसी इंसान के अमल पर हम जो क्या है ताज्जुब का इजहार करते हैं। तो बंदे के लिए खुदा भी ताज्जुब करता है कभी कभी। ये रवायत सुनिए, मासूम अलैहिस्सलाम का इरशाद करामी, खुदा तीन किस्म के अफराद के सिलसिले में ताज्जुब करता है। हमारा आपका ताज्जुब करना कोई मतलब नहीं रखता, खुदा का ताज्जुब करना यानी जो है वो क्या है, कुछ खास बात है। खुदा तीन किस्म के लोगों के बारे में क्या है ताज्जुब करता है। पहले वो शख्स के जो हालत नमाज में तो हो, ये भी जानता हो कि किसके सामने खड़ा है। रवायतें कहती है हालत नमाज में हो इंसान, ये भी जानता हो किसके सामने खड़ा है। हालांकि ये भी ज़रा मुश्किल काम है, बहुत सारे लोग ये भी नहीं सोचते किसके सामने खड़े हैं। लेकिन मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मसलन जो है वो क्या है, इंसान हालत नमाज में हो और इस तरफ भी मुतवज्जो किसके मुकाबले में खड़ा, किसके सामने खड़ा है।
लेकिन उसका हवास इस तरफ ना हो कि क्या पढ़ रहा है, क्या कह रहा है। ऐसे शख्स के ऊपर जो क्या है, अल्लाह ताजु, यानी नमाज गुजार को मालूम ही नहीं कि वो क्या पढ़ रहा है, क्या कह रहा है, किसके लिए कह रहा है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन कह रहा है, तो सिर्फ कह ही रहा है, हवास नहीं है, होश नहीं है सिर्फ कि जो है वो किसके लिए कह रहे हैं, किससे कह रहे हैं। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, मेरे अल्लाह हम तुझसे ही जो है वो मदद चाहते हो, तेरी ही इबादत करते हैं। इबादत का हवाला दे रहा है खुदा की, और मदद तलब करना चाहता है खुदा से, लेकिन जहन में जो है वो क्या है, बॉस है, जहन में जो है वो अपना सेठ है, जहन में जो है मसलन अपना कोई बड़ा अहदेदार है। ठीक है, अल्लाह ऐसे शख्स पर ताज्जुब करता। पहला शख्स ये कि जो नमाज में हो, ये भी जान रहा हो किसके सामने खड़े हैं, मगर जो जो कह रहा हो उसकी तरफ मुतवज्जो ना, हवास उसका होश ना हो कि क्या कह रहा है, ठीक है, किसके लिए कह रहा है। दूसरे, जनाब शेख सादी की एक हकायत है, उसमें उन्होंने तस्कर किया। दूसरा यह कि वो जो है वो अल्लाह ऐसे शख्स पर ताज्जुब करता है कि जो हर रोज़ खाना तो खाता हो, रिस्क उसका जो है इस्तेमाल करता हो, लेकिन कल के लिए क्या है वो परेशान हो, गुस्सा करता हो, और जो है वो अपने आप को जो है वो परेशान करता हो कल क्या होगा, यानी खुदा पर तवक्कुल ना हो, उसके रज़ाकियत पर उसे भरोसा ना हो, अल्लाह के रज़ाकियत पर उसे इत्मीनान ना हो। अल्लाह ऐसे शख्स पर भी क्या है, ताज्जुब करता है। समझ रहे हैं, यानी आया हमारी बारगाह में, लेकिन ये नहीं सोच रहे हम क्या कह रहे हैं। आज हमने इसे खाना दे दिया है तो कल के लिए परेशान, ये नहीं सोच रहा है कि अगर हम आज दे सकते हैं तो कल भी देंगे। ठीक है, लॉकडाउन में हम लोग हैं, सब खुदा पर इत्मीनान करें, खुदा पर भरोसा रखें, खुदा पर ईमान रखें, तवक्कुल रखें कि वो अगर आज दे रहा है तो कल भी इंशाअल्लाह वो देता रहेगा। तीसरी चीज़, अल्लाह को एक ऐसे शख्स पर, जो तीसरा शख्स है उस पर भी ताज्जुब होता है, वो कौन है? अल्लाह ऐसे शख्स पर भी ताज्जुब करता है, तीसरा शख्स वो है कि जो हंसता है, कहे लगाता है, ठहाके मारता है, खूब बुलंद आवाज से हंसता है, लेकिन वो ये नहीं सोचता कि अल्लाह उसके इस अमल से राजी भी है या नहीं, अल्लाह उससे राजी भी है नहीं। यहां दोनों एहतमाल है, या ये कि बंदा ये नहीं सोचता है कि वो जो हंस रहा है इस हंसी से अल्लाह राजी है नहीं, या ये कि नहीं खुद बंदे से भी जो है वो अल्लाह राजी है या नहीं है। ठीक है, इस चीज की तरफ मुतवज्जो होना जरूरी है कि खुदा जो है वो हमसे राजी है या नहीं। ठीक है, रज़ाते परवरदिगार के लिए क्या है, इन सब चीजों की तरफ मुतवज्जो होना जरूरी है। बात ही तमाम कर देना चाह रहे थे, लेकिन जो है वो शायद एक दो बातें और आपकी खिदमत में अर्ज करें कि हमें और आपको मसलन इस चीज़ की तरफ मुतवज्जो होना है कि अल्लाह जो है वो क्या है, किस किस चीज से राजी होता है। कई और ऐसी चीजें हैं रवायतों में है कि मसलन जो है वो कुछ और ऐसी बातें हैं कि जिनसे अल्लाह क्या है राजी होता है। मसलन अल्लाह जो है वो राजी होता है, ये हुजूर की हदीस है, हुजूर सरवर कायनात हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद गिरामी फरमाते हैं कि पांच चीज़ें जो है वो है कि इंसान का दिल जो है वो क्या है, साफ़ व शफाफ होता है, साफ़ व शफाफ होता है इंसान का दिल। इनका दिल, इंसान का दिल साफ़ है तो इसका मतलब सब सही है, दिल साफ होना चाहिए। दिल साफ करने के लिए क्या चीज़ें हैं? रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि पांच चीज़ें ऐसी हैं कि जो इंसान के दिल को साफ़ करती हैं। पहली चीज़, उलमा की हमनशीनी, यानी उलमा के पास बैठना, मौलाना हजरात के पास बैठना, है ना, साहिबान इल्म की सोहबत करना, उनके पास बैठना, ये क्या है, दिल को साफ करता है इंसान के। यतीम के सर पर हाथ फेरना, दोनों बातें हैं, तो यह कि जो है वो उलमा के पास बैठना सिर्फ, या उलमा से हासिल करना, उलमा के पास बैठ के मसलन इधर उधर की बातें करके चले जाना या उलमा से सीखना, एक तो ये। देखिए शरीयत इशारा करती है, मासूम इशारा करते हैं, रवायात इशारा करती हैं, उनसे सही मानों में जो है मफहूम हासिल करना ये बंदे का अपना काम है। उलमा के पास बैठना यानी इधर उधर की बातें नहीं करना, बल्कि जो है वो दीन की बातें करना, अहकाम सीखना, उनसे जो है वो शरी मसाइल पर गुफ्तगू करना क्या है, इंसान के दिल को साफ़ और शफाफ और बासफा बनाता है। दूसरे, यतीम के सर पे हाथ फेरना,
बेशक यतीम के सर पे हाथ फेरने के लिए भी रिवायत है कि अगर कोई शख्स किसी यतीम के सर पे हाथ फेरता है तो रिवायत में है कि जो है वो जितने बाल उस यतीम के सर के हाथ फेरने वाले के हाथ के नीचे आते हैं, अल्लाह उतने गुनाहों को क्या करता है इस शख्स के ऊपर से मिटा देता है और उसके नाम आमाल में उन बालों के बराबर जो है वो जो उसके हाथ के नीचे आए हैं हसनात और नेकियाँ उसके नाम आमाल में लिखता है ना। एक ये भी है, लेकिन सिर्फ क्या हाथ फेरना नहीं बल्कि शायद इससे मुराद जो है वो ये भी हो सकता है कि किसी यतीम की किफ़ालत करना, किसी यतीम की मदद करना, किसी यतीम की मुश्किल को हल करना, किसी यतीम की तालीम का इंतज़ाम करना, किसी यतीम की रहाइश का इंतज़ाम करना, किसी यतीम की जो है वो क्या है किसी भी तरीके की मुसीबत में काम आना भी मुराद हो सकता है कि यतीम पर या उसके सर पर हाथ फेरना। तीसरे, आधी रात में अल्लाह के बारगाह में इस्तग़फ़ार करना। वहाँ मुबारक रमज़ान है, इस्तग़फ़ार का महीना है। तीसरी चीज़ यह कि जो इंसान के दिल को बासफ़ा बनाती है, मुशफ़ा करती है, बिल्कुल पाकीज़ा बनाती है, सख्त नहीं बल्कि नरम बनाती है, मुलायम बनाती है। दिल का मुलायम होना क्या है, ये अच्छे सिफात में से इंसान के वो क्या है कि आधी रात के बाद इस्तग़फ़ार करना, यानी जब सारी कायनात सो रही हो तो अल्लाह के बारगाह में हाजिर होना, इजहार आजिज़ी करना, इस्तग़फ़ार करना, अल्लाह के बारगाह में दुआएँ करना, अपने गुनाहों के तौबे के सिलसिले में अल्लाह की बारगाह में गड़गड़ाना, इल्तिजा करना, अल्लाह की बारगाह में क्या है पशेमानी और शर्मिंदगी का इजहार करना अपने गुनाहों पर। चौथे, रात को कम सोना। जाहिर सी बात है कि इंसान अल्लाह की इबादत करेगा, इताअत करेगा तो कम सोएगा, तो रात को कम सोना भी क्या है इंसान के दिल को बासफा बनाता है, मुशफ़ा करता है, इंसान के दिल को बेहतरीन बनाता है, मुलायम और नरम बनाता है। पांचवें, रोज़ा रखना।